सूखे खेतों के बीच खड़ा वो पुराना कुआं अचानक खुद ब खुद चरमराने लगा। गांव में कहा जाता था उसमें एक बुरी आत्मा रहती है जो नाम लेकर बुलाती है। एक रात रीना ने साफ साफ सुना, रीना नीचे आओ। डरते डरते वो कुएं के पास पहुंची। अचानक अंदर से ठंडी धुंध उठी और काले साईं ने बाहर कदम रखा। उसकी आंखें पीली चमक रही थीं, चेहरा आधा छाया ने छिपा था। वो फुसफुसाई, मैं अकेली हूं, सब मुझे भूल गए। रीना ने हिम्मत कर पूछा, तुम चाहती क्या हो? आत्मा बोली, मेरा सच सबको बता दो। पता चला सालों पहले उसे उसी कुएं में धक्का दिया गया था। अगले दिन गांव वालों ने पूजा कर उसके लिए दीप जलाए। तब से वो बुरी आत्मा फिर कभी नहीं दिखी, पर कभी कभी आधी रात को कुएं से हल्की फुसफुसाहट आज भी सुनाई देती है।